ये एप्पल का कवर मैंने 5000 रुपए में लिया था, लेकिन इसने तो 6 महीने में ही अपने हाथ पीले करवा लिए और अब सारे पैसे इसके ऊपर लगाने के बाद मेरा महंगी चीजों से विश्वास बिल्कुल उठ गया था। तो मैंने खरीदा है 1500 रुपए का कवर और ये 10,000 रुपए का आईफोन। लेकिन इसके अंदर तो ये वाला मैगसेफ ही नहीं था, तो मैं इसका मैगसेफ निकालूंगा और इसके अंदर लगाऊंगा। तो चलिए देखते हैं कि ये वाली चीज काम करती है या नहीं। इन लोगों ने कवर को काट के उसके बाद ये चीज चिपका रखी है। इसके अंदर है ये छोटे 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 मैग्नेट्स, इनकी पावर भाई बहुत ही कमाल के। देखो इसको, तो हमने सक्सेसफुली इसको कर दिया है। तो अब बारी आती है टेस्ट की। ये एक वायरलेस चार्जर है और ओ भाई काम कर गया। उसका चुंबक भाई क्या कमाल है। मजा आया तो सब्सक्राइब करो और अपने आईफोन वाले दोस्तों के साथ शेयर करो।